नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता अरोड़ा। इंडिया बायो हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि सूखी खांसी से तुरंत राहत कैसे मिले और इसका इलाज कैसे करें। जैसा कि हम जानते हैं कि लोग सूखी खांसी से रिलीफ के लिए तरह तरह की एंटीबायोटिक इंग्लिश मेडिसिन लेते हैं, पर परमानेंट इलाज नहीं होता। कुछ टाइम के लिए ठीक हो जाते हैं, पर कुछ समय बाद फिर से हो जाती है। और दोस्तों, एक बात बताना चाहूँगी आप लोगों को कि ज़्यादा इंग्लिश दवाइयाँ लेने से बॉडी के लिए सही नहीं होता है। तो आइए जानें कि सूखी खांसी से तुरंत राहत कैसे और परमानेंट इलाज कैसे करें। सबसे पहले हम 2 लौंग लेंगे। ये लौंग है दोस्तों, ये 2 लौंग है। ये हम लेंगे, 2 लौंग लेंगे एक टाइम की मेडिसिन के लिए। ये 2 लौंग जो है हम गरम तवे पे भून लेंगे। इसको जो है 2 से 3 मिनट तक हम पकाएंगे। जब ये हल्का सा फूल जाएंगे, गरम हो जाएंगे, तब हम इसको औखली में पीस लेंगे। इसको औखली में पीस लेंगे हम, और इसका जो है पाउडर बना लेंगे। जब ये भून जाएंगे, फिर इस पाउडर को जो है हम निकाल के इसमें ½ टी स्पून जो है, ये पाउडर बन गया दोस्तों इसका। इसमें जो है ½ टी स्पून शहद मिलाएंगे। शहद जो दोस्तों हर घर में पाया जाता है। ये ½ टी स्पून शहद जो है, शहद मिलाएंगे इसमें। और एक टाइम की जो मेडिसिन है ये रेडी हो गई है। इसको जो है हम हल्का सा हिला करके ऐसे मिक्स करके जो है, जो भी हमारे घर में जिसको भी सूखी खांसी है उसको हम देंगे। और ये होम रेमेडी आपको एक बार मॉर्निंग में, एक बार इवनिंग में देनी है, और 1 हफ्ता जो है इसको लगातार करना है। फिर दोस्तों, जो भी जिसको भी सूखी खांसी है तुरंत ठीक हो जाएगा 1 हफ्ते में, 1 हफ्ता खाने से। पर दोस्तों, 2 घंटे तक इसको खाने के बाद जो है मेडिसिन को 2 घंटे तक कुछ भी ना पानी ना खाना पीना है, कुछ भी नहीं लेना है, ताकि इसका दवाई का जो असर है अच्छे से हो पाए। और ये मेडिसिन में रेडी है, अब ऐसे ही खानी है डेली। दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, like and share it. Please click on bell icon to latest video related to health tips. Take care, be healthy. Thank you.